अस्सलाम वालेकुम जी। क्या हाल चाल है सब भाइयों का? ठीक ठाक है, उम्मीद करता हूँ सारे खैरियत से होंगे। आज आपको शौक करवाता हूँ जी एक पट्ठी का। आपको बताया था घर पे जो परिंदे पाल रहे हैं उनमें से एक पट्ठी मेरी, इसकी बहन है तो एग्स उतार रही है, ये भी रेडी हो रही है। खरदुम्बे मुर्गे की पट्ठी। अल्हम्दुलिल्लाह ये पट्ठी पाल गई उन बच्चों में से जब मेरे परिंदे ज़ाया हुए। ठीक है, तो ये उस टाइम पे बच्चे थे छोटे, तो अब एग्स के लिए रेडी है। अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है। और एक ज़रूरी बात जी कि कल मैंने वीडियो लगाई है, काफ़ी सारे दोस्तों के कमेंट्स आए हैं। कमेंट्स ये हैं कि सर्दी के हवाले से थोड़ा गाइड कर दे। आज तो भाई जी धूप निकली है काफ़ी दिन के बाद, तो सर्दी बहुत शदीद है जी। उस हवाले से मैं क्या कर रहा हूँ जी, वो भी ट्रीटमेंट आपसे शेयर करता हूँ, साथ में परिंदों का आपको शौक करवाता हूँ। एक तो ये पट्ठी माशाल्लाह मेरे पास पली है। इसके अलावा जो पट्टियाँ पट्टे यहाँ पे चल फिर रहे हैं, मोइज इधर आओ जरा। मेरे ख्याल से पट्ठी बाद में आपको शौक करवाता हूँ। जो परिंदे मेरे पास घूम फिर रहे हैं जी वो आपको शौक करवा दूँ। उसके बाद सर्दी की जो एहतियात है वो आपके साथ शेयर कर देता हूँ, तो शौक भी आपको करवाता हूँ। मोइज इधर आओ जरा। ये पट्टी उधर। तो भाई जी ऐसा है कि सर्दी के एहतियात, ठीक है, सबसे पहले अपने परिंदों को गर्म जगह दें। ठीक है, ये आप खुडे देखें, जरा दिखाओ। ये खुडे मेरे पास बड़े बने हुए हैं सारे, वो दिखाओ जरा। तरपाल सारे खुडों के ऊपर पड़ी है। और शाम को मैं वक्त से, अभी मेरे ख्याल से 4 का टाइम हो गया, 4 बजे के करीब मैं परिंदे जो है वो बंद कर देता हूँ, उनको कवर कर देता हूँ जी। ये साइड जो है, दूसरी साइड बरामदे के अंदर कुछ परिंदे मेरे पास खुले होते हैं। मेरे पास भैंसें वगैरह हैं, तो भैंसों की हीट की वजह से बरामदे के अंदर थोड़ी सी हीट बनी रहती है, तो कुछ परिंदे टोकरे के ऊपर बैठ जाते हैं, कुछ खुडों के अंदर। असल मकसद ये है कि आपने अपने परिंदों को गर्म जगह देनी है। जिन दोस्तों के पास सहूलत नहीं है ऐसी कि धूप वाली साइड पे खुडे हो या कोई ऐसा मामला, कोशिश करें बल्ब जो है ना जी, वो 100 वाट का शीशे वाला बल्ब मिल जाता है या हीट के लिए अलहदा से बल्ब मिल जाते हैं, वो आप अपने खुडों में लगाएं। जो ज़्यादा ठंडी रातें हैं, ज़्यादा सर्दी वाला मौसम है, तो वो रात वो आप 2-4 घंटे के लिए चला लें या सारी रात भी चला लें, कोई हर्ज नहीं। परिंदा जब खुडे के अंदर गर्म है, मतलब खुडे का टेम्परेचर गर्म है और परिंदा आपका बंद है, आप उसको जब सुबह निकालते हैं तो अचानक से खोल के बाहर ना निकालें। ठीक है, क्योंकि अचानक से निकाल देंगे तो सर्द गर्म होने का चांस होता है, फिर भी सर्दी लग जाती है जी। ये थोड़ी सी एहतियात है। मतलब सुबह लेट परिंदे खोलें, जब थोड़ा मौसम बेहतर हो जाए शाम को परिंदे अपने जल्दी बंद करें। उसका फ़ायदा सिर्फ ये होगा कि परिंदे आपके ज़्यादा टाइम खुडों के अंदर गुजारेंगे। खुडे के अंदर और कुछ नहीं होता भाई जी, आप बल्ब ना भी लगाएं तो कम अज़ कम वो जो हीट है ना जी, ठीक है, वो बनी रहती है। असल में खुडों के अंदर हवा की भाई जी क्रॉसिंग नहीं होती, तो कम अज़ कम बाहर जो टेम्परेचर है वो टेम्परेचर खुडों के अंदर नहीं होता। खुडे का टेम्परेचर बेहतर होता है, हवा की क्रॉसिंग नहीं होती। तो परिंदे आपके 24 घंटे में से अगर 16 घंटे का टाइम, 18 घंटे का टाइम खुडे के अंदर गुजार लेते हैं तो कोई हर्ज नहीं है जी। ये सबसे जो ज़रूरी है जी। इसके अलावा आप अगर फील कर रहे हैं आपके परिंदे को सर्दी लग गई है, उसमें आप क्या करें, सिंपल सी बिल्कुल खुराक है। मैं दोस्तों को अक्सर मशवरा देता हूँ, आप मोहल्ले में किसी डॉक्टर के पास जाएं, उन्हें कहें जी मेरे परिंदे को बच्चा है जी 12-14 साल का, उसको सर्दी लगी है, तो उसके लिए एक खुराक बना दें। ठीक है जी, तो डॉक्टर उस एज के हिसाब से जो आपको खुराक बना के दे वो आप अपने लागे परिंदे को खिलाएं। ठीक है, ऊपर से थोड़ा पानी दें, उससे इंशाल्लाह उसको फ़र्क होगा। वो खुद आप तैयार करना चाहें, सिंपल सी 2-3 चीज़ें हैं। एक फ़िश ऑयल कैप्सूल ले लें मछली के तेल वाला, एक बी कम्प्लेक्स की टैबलेट, मोस्टली हमें जो मेडिसिन बाज़ार से मिलती है, एक छोटी सी गोली, ये लूज़ में आपको मेडिसिन मिल जाती है, वो छोटी सी सुर्ख कलर की गोली होती है बी कम्प्लेक्स की, आप वो ले लें। बी कम्प्लेक्स, फिश ऑयल कैप्सूल और पेनाडोल या पैरासीटामोल। पैरासीटामोल ज़्यादा बेहतर है। पैरासीटामोल की आधी टैबलेट या एक टैबलेट आप बड़े परिंदे को ये खुराक बना के दें, साथ में पानी दें, ओआरएस वाला पानी दें, तो परिंदा उम्मीद आपका बेहतर हो जाएगा। मज़ीद कुछ करना चाहें, बी कम्प्लेक्स का इंजेक्शन ताकत देता है जिसमें हीट पैदा करेगा जी, वो आप 1 सीसी के करीब अपने परिंदे को लगा सकते हैं। ये एहतियात है जी, और एहतियात ही करनी चाहिए बजाय इसके कि परिंदा बीमारी की तरफ जाए। अगर परिंदे को ठंड लग जाती है, रिकवर नहीं होता, वो इलाज वाला मामला बाद में है, वो आप दोस्त कमेंट्स में पूछ सकते हैं जी। मैं कोशिश करूंगा इस टॉपिक के ऊपर कोई ना कोई वीडियोस जो है ना जी वो मेरी आती रहें। बाकी अभी आते हैं जी परिंदों वाली साइड पे। ये पट्टियाँ पट्टे घूम रहे हैं, जरा दिखाओ। कुछ परिंदे मैंने टोकरों के अंदर लगाए हुए हैं जी, ठीक है, और कुछ परिंदे बाहर घूम फिर रहे हैं। काना मुर्गा मेरा अल्हम्दुलिल्लाह पहले से कुछ बेहतर है, लेकिन इसके साथ गले का थोड़ा सा एक इशू आया जी। दुआ करें अल्लाह पाक इसे तंदुरुस्ती दे, सेहत दे। ये जो नीचे पट्टियाँ पट्टे आप देख रहे हैं, ये माशाल्लाह अभी बेहतरीन किस्म की ग्रोथ में जा रहे हैं। कुछ चूज़े मेरे पास कमज़ोर हैं जो मैंने टोकरों के अंदर लगाए हैं। इसके अलावा बाकी कुछ पट्टियाँ पट्टे अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बड़े फिट जा रहे हैं। बल्कि एक पट्टी और है जो मेरे पास, जंपर मुर्गे की बेटी, जिसने अपने अंडे उतार दिए हैं जी, उसके बच्चे भी आजकल में इंशाल्लाह निकलने वाले हैं। वो भी नीचे से जो घर पे जवान हुए बच्चे उनमें से पल रहे हैं जी। दूसरे परिंदे आपने देख लिए हैं जी। बाकी इस पट्टी का शौक करवाता हूँ जी, जो भांजे को पकड़ाई थी जी मोइज़ भाई को, खरदुम्बे मुर्गे की पट्टी।
इसका कोशिश करता हूँ आपको थोड़ा सा तफसीली शौक करवाता हूँ। हमारा काना भी जोड़े होने की कोशिश कर रहा है, अभी इसे बैठा नहीं गया, लेकिन इंशाल्लाह मौसम जैसे ही बेहतर होगा, थोड़ी सी गर्मी शुरू होती है तो उम्मीद है काना भी इंशाल्लाह क्रॉस करेगा। बड़ी दुआ है जिसके लिए आप दोस्त भी दुआ कर दें। मैं आपको पट्ठी का शौक करवाता हूँ। इस पट्ठी के चेहरे का शौक करें। मैंने कहा चलें कुछ तस्वीरें थोड़ी सी ले लेता हूँ, चेहरे के एंगल जो है आप दोस्तों को क्लियर नजर आएंगे। असल में टिक के एक जगह पे ठीक से वीडियो बनवा नहीं रही थी। बाकी चेहरा इसका अच्छा लंबा बन रहा है। नेक्स्ट कभी फिर इंशाल्लाह शौक करवाऊंगा तफसील के साथ, अभी टाइम थोड़ा था। नलियाँ इसकी बड़ी खूबसूरत है, काली नलियाँ, खाली थोड़ी सी कम, लेकिन अभी इसने वापसी बहाल करना शुरू कर दी है। नेक्स्ट आने वाली एज में ये नलियों का म्यार जो है वो ज़्यादा खूबसूरत होगा। रंग वही काला चीना, बेसिकली जो इसकी दादी थी खरदुम्बे मुर्गे की माँ, ये उसी लाइन में से आ रही है। इसकी थोड़ी सी तफसील आपको बताता हूँ कि बाप इसका खरदुम्बा, दादा इसका 3 लखिया मुर्गा, और इसकी जो माँ है वो प्रिंस मुर्गे की भतीजी थी। ठीक है जी। पट्ठी ने चेहरा मोरा बड़ा खूबसूरत बनाया है, किली ताज है, काला चीना रंग है, मतलब काला रंग और वाइट स्पॉट कहीं कहीं इन मादियों को आते हैं। मेरी जो टेडी बियर निको वगैरह जो मादियाँ वो भी आप दोस्तों ने देखी होंगी, वो सेम कलर में थी। इसके बाप की बहनें थी वो खरदुम्बे मुर्गे की असल में बहनें, तो ये भी सेम अल्हम्दुलिल्लाह उसी कापी में आ रही है। जब 2 साल 3 साल हुई, उम्मीद है इंशाल्लाह इसी मादी का आपको अगेन शौक करवाता रहूँगा वक्फे वक्फे से। आपको नेक्स्ट आने वाली एज में इसका ज़्यादा मज़ा आएगा। अभी एग्स के लिए रेडी हो रही है, आवाज़ें दे रही है मुर्गे को भी। कमर की लेंथ इसकी बड़ी अच्छी है, गांड जोड़ बड़े अच्छे हैं, और उसके बाद गर्दन के बंद इसके अच्छे हैं। मोस्टली होता है इनमें मादियाँ थोड़ी सी दरमियानी तबीयत की बनती हैं, दरमियानी जिसामत की, लेकिन ये इंशाल्लाह आने वाली एज में ज़्यादा मजबूत हो रही है, क्योंकि मादियाँ जब जान पकड़ती हैं तो अपने फिर असल जो एंगल हैं वो शो करती हैं। तो उम्मीद है इंशाल्लाह इसके रिजल्ट्स भी अच्छे होंगे आगे। पट्ठी का जी आपको शौक करवा दिया। ये पट्ठी मोइज़ भाई छोड़ने जा रहे हैं जी वापसी। हम क्या करते हैं जी, अब टाइम हो गया शाम का, सबसे पहले इन परिंदों को कवर करते हैं। ये पट्ठा माशाल्लाह देखिए जी भाग दौड़ कर रहा है। हाँ, ये चूज़े अपनी जगह पे ले आओ, एक अंदर पट्ठी है वो बाहर निकाल दो, बल्कि 2 पट्ठियाँ हैं। तो असल में शाम हो गई है, परिंदे आ गए हैं जी अपनी अपनी जगह पे, खुड्डों के ऊपर चढ़ के बैठना शुरू हो गए हैं। अब इनको स्टेप बाई स्टेप लेके चलते हैं इनके अपने अपने खुड्डे के अंदर। कुछ पट्ठियाँ पट्ठे जो हैं वो लास्ट वाले खुड्डे में, कुछ उसके बाद ये 3 बच्चे तो आ गए हैं ना जी, ये बच्चे आ गए हैं जिस खुड्डे में। ये माशाल्लाह काने मुर्गे के 2 बच्चे हैं, लेकिन कमज़ोर हैं फिलहाल जान में। परिंदे देखें स्टेप बाई स्टेप अपने अपने खुड्डों में जाना शुरू हो गए हैं। वो काना अभी कुछ दिन हो गए हैं जी छोड़ा इधर। काना क्या करता है जी, काना अपना खुड्डा जो है भूल जाता है। काने का खुड्डा है जी ये वाला, इस खुड्डे के अंदर काने को लाना होता है, मादियाँ इसके साथ होती हैं। बाकी ये परिंदे माशाल्लाह जा रहे हैं जी। इधर से परिंदे सारे हो गए कवर। अरे पर्दा गिराओ ज़रा मोइज़, हाँ सारा पर्दा गिराओ, जिस तरह रोज़ लगाते हैं ना उसी तरह लगाओ। ये टोकरा थोड़ा सा पीछे कर देते हैं जी। यहाँ पे एक मुर्गा है हमारे पास पाको वाला, वो भी आपको शौक करवाना है, बस मसरूफियत की वजह से मैं शौक करवा नहीं सका था जी। ठीक है, ये टोकरे के ऊपर चढ़ के बैठा है अंदर। ये इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस में आपको शौक करवाऊंगा। हाँ मोइज़ ले आओ, बराबर करके ना सारी ईंटें लगाओ। वो आगे करो ऊपर से, पहले ऊपर से आगे करो। मोइज़ भाई ये लगाते हैं जी, मैं चलता हूँ प्लाट के दूसरी साइड पे। ये फिलहाल जी कहीं पे बंद कर दो। एक पट्ठी है जी मैंने घर लेके जानी है, बोला था मुर्गे के साथ लगानी है। हाँ फिलहाल इसको बंद कर दो यहाँ पे। इधर अब टाइम हो गया जी, मुर्गे ऑलरेडी खुड्डों के अंदर लग चुके हैं। ठीक है, ये देखें ये क्या करेंगे जी, इनका आगे से ये जो चटाई है वो गिरा देंगे, और यहाँ पे टोकरे के ऊपर कुछ हमारे परिंदे आते हैं, तरपाल यहाँ पे भी सारी बिल्कुल बरामदे के आगे सारी लग जाएगी जी, कवर हो जाएगा। वो सामने खुड्डे हैं, वहाँ पे जो परिंदे लगने हैं वो लगा के वो भी तरपाल ऊपर से गिरा देंगे। ये एहतियात है जी सर्दी की मौसम की, ये करनी चाहिए। सर्दी इतनी है, देखें ये छाँव है। बकरी हमारी जो है ना उसने भी बाल अपने उठाए हुए हैं जी। बाकी भैंस हमारी थोड़ी सी बीमार हो गई थी, इसकी जो पूंछ है ना जी वो थोड़ी सी टूट गई थी, कोई पुराना इसको शायद कोई मसला था। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह इसने चारा शारा खाया जी। अभी ये देखें जुगाली भी कर रही है अल्हम्दुलिल्लाह जी। बाकी हजीम भाई जानवर लगा रहे हैं सारे परिंदे वगैरह। यहाँ पे हमारी मादियाँ कुछ एग्स के लिए रेडी हो रही हैं और कुछ एग्स जो है ना वो दे रही हैं। ये उस्ताद बशीर वालों में मादी है जी। ये मादी माशाल्लाह बहुत ज़्यादा कीमती, इसके जो बच्चों के रिजल्ट्स हैं वो बहुत ही कमाल। पिछले दिनों एक इसका बच्चा था जी, उसका नाम टुंडा रखा था, एक दोस्त से शेयर किया, लेकिन वो कमाल का बच्चा बना था माशाल्लाह। ये परिंदा जी हमारा 2.5 लखिया, इसका इंशाल्लाह जल्दी आपको शौक करवाऊँगा जी इंशाल्लाह। तफसीली शौक जो है वो नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करूँगा जी।